आजकल लैपटॉप एंड डेस्कटॉप हर किसी के घर में काफ़ी कॉमन हो गया। जी हाँ, पहले क्या होता था, हम लोग साइबर कैफ़े में जाते थे इंटरनेट एक्सेस करने के लिए या फिर कंप्यूटर इस्तेमाल करने के लिए, लेकिन आजकल ये सब चीज़ बहुत ज़्यादा एक्सेसिबल हो गया है एंड बहुत ज़्यादा नेसेसरी भी हो गया है। सबको या फिर बच्चों को या फिर हम लोग के काम के लिए कंप्यूटर का ज़रूरत पड़ता है। इसीलिए इस वीडियो में बात करने वाले आज एक बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड के बारे में। दिस इज 61 की मैकेनिकल कीबोर्ड विद एलईडी रिदमिक लाइट्स एंड ये वाला कीबोर्ड आपको मिलता है फ्रॉम दी ब्रांड रेड ड्रैगन। रेड ड्रैगन काफी नोन ब्रांड है इन टर्म्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग गुड क्वालिटी कंप्यूटर एक्सेसरीज एंड ये सब कीबोर्ड्स आप गेमिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैकेनिकल है, मतलब टाइपिंग में आपको बहुत मजा आएगा। मुझे पर्सनली मैकेनिकल कीबोर्ड में टाइपिंग में काफी मजा आता है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, आपको बताते हैं यही प्रोडक्ट के बारे में। प्राइस में आपको बता दूं, इसका प्राइस है 2100 से 2200 रुपए के आसपास। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहां पर जाके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। लेकिन उससे पहले चलिए आपको बताते हैं रेड ड्रैगन का ये कीबोर्ड के बारे में। सो दिस इज फ्रॉम द ब्रांड रेड ड्रैगन एंड इसका अगर मॉडल नंबर देखा जाए विच इज रेड ड्रैगन K630 विच इज ए एलईडी वैड मैकेनिकल कीबोर्ड। और स्पेशली यहाँ पर आपको कुछ एडिशनल फीचर्स मिलता है स्टार्टिंग फ्रॉम डस्ट प्रूफ एंड उसके साथ साथ यहाँ पर की जो है वो आप रिप्लेस कर सकते हैं खुद से। दैट्स प्रीटी गुड थिंग। यहाँ पर आपको सभी टाइप का फीचर्स देखने को मिलता है, वो डिटेल में यहाँ पर आपका लिखा है। तो सबसे पहले आपको मिलता है द कीबोर्ड इटसेल्फ, इसको रखते हैं साइड में। एंड बाकी अगर देखा जाए सो ये वाला एक क्लिप मिलता है जिससे आप कीज़ को चेंज कर सकते हैं खोलने के लिए, रिप्लेस करने के लिए ये वाला है। एंड यहाँ पर रेड ड्रैगन का एक स्टिकर है एंड ये एक यूज़र मैनुअल दिया गया है एंड कैसे क्या काम करता है, फंक्शन मेनू सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। स्पेशली ये जो पार्ट है यहाँ पर, ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, की फंक्शंस कैसे काम करता है। एंड इस साइड में भी आपको बहुत सारा की फंक्शंस के बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया है। यहाँ पर अगर देखा जाए कुछ एडिशनल आई थिंक बॉटम कीज़ है। जी हाँ, अगर कोई ख़राब हो जाता है तो ये वाला आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी की के नीचे ये वाला लग जाएगा। यहाँ पर टोटल 4 पीस दिया है एंड दिस इज़ USB to टाइप सी एंगल्ड टाइप सी केबल। एंड अगर केबल का क्वालिटी देखा जाए प्रीटी हाई क्वालिटी केबल। सो ये रहा कीबोर्ड। दिस इज़ द रेड ड्रैगन विच इज़ ड्रैगन बॉन्ड K630 पिंक LED कीबोर्ड एंड लुक एट द साउंड। बहुत अच्छा लगता है ये मैकेनिकल कीबोर्ड का साउंड, मुझे बहुत पसंद है। एंड कुछ इस प्रकार के देखने में थोड़ा सा हैवी है एंड चारों तरफ से बहुत अच्छे से यहाँ पर कंस्ट्रक्शन दिया गया। यहाँ पर रेड ड्रैगन का एक लोगो है, पीछे यहाँ पर इसको ऊंचा करने के लिए स्टैंड्स है एंड यहाँ पर कुछ ग्रिपिंग है, दैट्स गुड। एंड बाकी इस साइड में अगर देखा जाए एक टाइप सी पोर्ट दिया गया, दैट्स इट। और यहाँ पर कुछ नहीं है। तो जल्दी से इसको टर्न ऑन करते हैं। उसके लिए सिंपली यहाँ पर जो आपका टाइप सी केबल है इसको लगाना पड़ेगा इस साइड में, ऐसे हम लगा दिए। एंड बाकी जो पोर्ट है उसको लगाना पड़ेगा कंप्यूटर में। ओवरऑल इसका डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी काफी बढ़िया है, काफी कॉम्पैक्ट है एंड मैकेनिकल कीबोर्ड का साउंड काफी स्मूदी होता है, मुझे काफी बढ़िया लगता है। जो लोग ज्यादा टाइप करते हैं उन लोगों के लिए मैकेनिकल कीबोर्ड बहुत बढ़िया होता है। नॉर्मल कीबोर्ड से मैकेनिकल कीबोर्ड का यही एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। यहाँ पर डस्ट प्रूफिंग है, इसका मतलब ये है ये इंडिविजुअल कीज आप रिप्लेस कर सकते हैं और अंदर डस्ट प्रूफिंग दिया गया है, तो एकदम बोर्ड में आपका डस्ट नहीं जाता। कोई भी की को खोल के या फिर रिप्लेस करना काफी मुश्किल है या फिर खोल के साफ करना काफी मुश्किल है एंड इसको लगाना भी काफ़ी मुश्किल है। काफ़ी आराम से आप इसको खोल सकते हैं, लगा सकते हैं, ये दोनों जो टूल है इसके मदद से। इसके अलावा ये जो रिदमिक लाइटिंग आप देख पा रहे हैं इसको आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। टोटल 18 डिफरेंट रिदमिक लाइटिंग मोड्स हैं। सो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है विच इज द फंक्शन। यहाँ पर कौन सा फंक्शन क्या चीज़ के लिए काम में आता है। फंक्शन 1 एंड फंक्शन 2 है। Here is the function 1 and function 2 एंड फंक्शन 2 में यहाँ पर अलग अलग लाइटिंग मोड मिलता है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको लाइट को टर्न ऑफ करना है, फंक्शन 2 प्लस O डालने से, मतलब 0 डालने से टर्न ऑफ हो जाता है बैक लाइटिंग। एंड अगर फंक्शन 2 एंड 9 आपको प्रेस करना है तब आपको 18 डिफरेंट मोड्स मिलता है जिससे आप स्विच कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो चलिए इसको एक बार ट्राई करते हैं, फंक्शन 2 एंड 9 को। तो यहाँ पर अभी जैसे मोड देख पा रहे हैं, जो भी बटन दबाएंगे वहाँ से आपका एक वेव होता है एंड ये देखने में तो काफ़ी बढ़िया लगता है। मतलब जिस साइड से भी आप इसको दबाएंगे वेव उस साइड से आता है। सो जहाँ पर भी आप दबाएंगे उस साइड से आपका वेव जाता है। इट लुक्स रियली गुड। अभी मैं नेक्स्ट को स्विच करता हूँ, उसके बाद ओके। तो जहाँ पर दबाएंगे यहाँ पर ये सिंगल लाइन वाला है, सो ये भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है। नेक्स्ट वन ओके, अच्छा तो जो आप दबाएंगे ये वो सब की रह जाएगा।
सो देयर आर वेरी गुड स्विचेस, बहुत सारे मोड्स हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको एक वेव काइंड ऑफ पैटर्न देखने को मिलता है, दैट्स रियली गुड। मुझे ये प्रोडक्ट काफ़ी बढ़िया लगा। फॉर द टाइमिंग अमेजन में ये आउट ऑफ स्टॉक है, लेकिन आप रेड ड्रैगन के खुद के वेबसाइट में जाके इसको ले सकते हैं। 2000 से 2200 रुपए के आसपास का प्राइस है, एंड मैं बोलूँगा इट्स कंप्लीटली वर्थ द मनी बिकॉज द बिल्ड क्वालिटी इज रियली गुड। सो इफ यू लुकिंग फॉर दिस काइंड ऑफ प्रोडक्ट, डेफिनेटली यू कैन चेक दिस आउट, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। उसके साथ साथ अगर ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक शेयर एंड डैडा को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। तो इस वीडियो में अभी तक लेते हैं। दिस योर होस्ट अमित सानिया फ्रॉम डैडा, होप टू सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय। Fearless.